आप देख सकते रहेंगे ये जो वॉशिंग मशीन है, फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है। इसका कंप्लेन था, चलता था लेकिन घुर करके बहुत आवाज़ आता था रनिंग कंडीशन में, चालू कंडीशन में। यहाँ पे बाकी यहाँ पे देख सकते रहिए, इसका जो कंट्रोल पैनल वगैरह आता है यहाँ पे तो सही वर्क कर रहा है सब। और यहाँ पे जो पानी भी आ रहा है, ये अलग चीज़ें खोला गया है चेक करने के लिए क्यों आ रहा था। और बाकी यहाँ पे कंट्रोल वगैरह भी आ रहा था, ये नॉर्मल सोलनॉइड वगैरह है पानी के लिए। और ये जो है ब्लोअर देख सकते रहेंगे, हीटर जहाँ लगा हुआ रहता है। हमने यहाँ देखा, ऑब्जर्व किया तो पाया जो हीटर का जो ब्लोअर है वो वहाँ से बहुत आवाज़ आ रहा था। और यहाँ पर भी बहुत से कंट्रोल्स रहते हैं, इसका अलग पार्ट्स में हम जानेंगे वन बाय वन किस तरह से इसे ठीक करते हैं, रिपेयर करते हैं, कैसे चेक करते हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो जुड़े रहें, हमारे चैनल सब्सक्राइब कर ले, जिससे इसके बारे में वन बाय वन वीडियो बनाए हम भेजते रहें। तो ये ब्लोअर जो है देख सकते रहेंगे, ब्लोअर है, इसका हमने चेक किया, इधर से ही आवाज़ आ रहा था। तो आवाज़ आ रहा था, इसे हमें क्या करना होगा, इसे खोल करके हमें चेक करना होगा, क्योंकि इसके अंदर क्या हो जाता है, कई बार डस्ट वगैरह कचरा वगैरह आकर के जमा हो जाता है और वो ब्लोअर से टच होने लगता है। और बहुत से प्रॉब्लम होते रहते हैं, इससे आवाज़ क्रिएट का हो जाता है, आवाज़ बन जमने लगता है, बहुत सारी आवाज़ होने लगती हैं। तो बेसिक हमने क्या किया, यहाँ पे जब खोला है ब्लोअर को, देख सकते हैं यहाँ पे ये स्क्रू रहता है, इसको साइड में ब्लोअर जो रहता है, इसे खोल कर घुमाया था, देखिए यहाँ से आवाज़ इसका ही आ रहा था। फ्री तो चल रहा है लेकिन इसका जो मैकेनिकल बूस्ट रहता है वो आवाज़ कर रहा है। ये दूसरा हमारे पास है, देख सकते हैं स्मूथ चल रहा है, इसका आवाज़ कुछ नहीं है। तो हम क्या करेंगे, सेम मॉडल का था तो हमें खोल करके इसे चेंज कर देना है। बाकी अगर आपके पास नहीं रहता है तो सिर्फ इसका मोटर ऊपर से खोल करके इसे रिपेयर कर सकते रहेंगे, या फिर नया मार्केट में मिलता है वो लगा सकते रहेंगे। तो ये हमारे पास स्पेयर में था, इसको अभी प्रेजेंट में इसको पूरा सेट ही चेंज कर देते हैं, जिससे अभी चेक करेंगे चलेगा कि नहीं करेगा। लेकिन बेसिक हमने देखा पाया, इसका जो ब्लोअर था यही आवाज़ कर रहा था, इसका बूस्ट जो रहता है इसके अंदर में वो सूख गया होगा, या जो भी रहेगा, कुछ भी XYZ कुछ भी हो सकता रहेगा। तो बात की बात है, मोटर रिपेयर के अलग पार्ट में हम जानेंगे। बेसिक इसका हमने देखा था, यहाँ से आवाज़ आ रहा था तो हमने इसके आगे खोल के इसे चेंज किया है। चेंज करने के बाद बाकी इसको जिस तरह से रहता है, सभी ज़्यादा कुछ कंट्रोल नहीं रहता है, बाकी इसके अंदर वायर रहता है। और देख सकते हैं ये डस्ट रहता है, ये जो कपड़ा रहता है ना, कपड़ा सिंथेटिक का, ये खींच लेता है। ब्लोअर रहता है तो कपड़े का जो भी कचरा रहता है, जो रुई वगैरह रहता है, उस सब क्या होता है, खींच लेता है। ये खींच करके धीरे धीरे इकट्ठा हुआ चिपक जाएगा तो बड़ा ज़्यादा हो जाएगा, तो क्या होता है, ब्लोअर में टच होने लगता है। ब्लोअर में टच होता तो आवाज़ वहाँ से भी आ सकता रहेगा। बट इसमें जो है ब्लोअर का नहीं था, मोटर का प्रॉब्लम था, जो मोटर हमने चेंज किया है। और इसका कनेक्शन जो रहता है नॉर्मल कनेक्टर के ऊपर रहता है, कनेक्टर ईजी रहता है, नॉर्मल से आप निकाल करके वापस लगा सकते रहेंगे। इसमें ज़्यादा ऐसा नहीं रहता है कुछ रॉन्ग होगा, चेंज हो जाएगा, इधर उधर कलर कोडिंग ऐसा कुछ नहीं है। इसका ये चीज़ फ़ायदा है, सब में लॉक जो रहता है जो सेम टू सेम लॉक में ही आएगा, दूसरा लॉक में नहीं बैठता है। ये चीज़ आप केयरफुली कर सकते रहेंगे। यहाँ पे सकते रहेंगे लगा हुआ है, बाकी और भी हीटर जो लगा रहता है इसके अंदर में, इसका भी हम आगे चल के चेकिंग वगैरह जानेंगे। अगर सब ख़राब हुआ तो क्या एरियर आता है, क्या प्रॉब्लम होता है, कैसे टेस्ट करते हैं, रिपेयर करते हैं। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, जुड़े रहें, चैनल सब्सक्राइब कर लें। बाकी यहाँ पर चालू करके वापस चेक किया गया, सही तरीके से वर्क कर रहा था। यहाँ पर चेक करने के लिए ड्राई मोड पर दे सकते रहेंगे, डायरेक्ट में चेक करना है, क्योंकि हीटर का ही प्रॉब्लम था। तो ड्राई मोड का जो ब्लोअर था उसे चालू करके हमने चेक किया तो सही वर्क कर रहा था। तो आशा करता हूँ आपको कोई जानकारी मिला रहेगा। इस तरह जानकारी के लिए जुड़े रहें, चैनल सब्सक्राइब करें। अगर आपका वॉशिंग मशीन ख़राब है, रिपेयर कराना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करके और हमारे कॉन्टैक्ट पर संपर्क कर सकते रहेंगे। तो इस तरह जानकारी के लिए जुड़े रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।